आज है हमारे फार्म में चिक्स का पहला दिन और गर्मियों का मौसम है। अभी हम फार्म में चिक्स को ओपन कर रहे हैं और पहले दिन जब चिक्स फार्म पर आता है उसका वज़न 40 से 45 ग्राम होना चाहिए, तभी वो अच्छी क्वालिटी के होते हैं। अगर इससे कम वज़न के चिक्स आपके फार्म पर आ रहे हैं तो वो अंडरवेट रहते हैं, बाद में आपको प्रॉब्लम होगी। और जितने चिक्स शुरू के दिन मरे हुए निकलते हैं ना, मोर्टेलिटी होती है, वो सभी रिप्लेस कर दिए जाते हैं गाड़ी वाले के द्वारा। इसलिए जब भी आपके फार्म पर गाड़ी आए तभी आप चिक्स को अच्छे से चेक कर लीजिए। और फार्मर को 2% चिक्स एक्स्ट्रा भी मिलते हैं। 100 चिक्स पर 2 चिक्स आपको